अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। वेलकम बैक टू रहमत किचन रेसिपीज़। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ फ्रूट कस्टर्ड की रेसिपी, जो मेरे एक व्यूवर की रिक्वेस्ट है। ये खाने में बहुत ही अमेजिंग लगता है और इसकी रेसिपी भी बहुत ईजी है। तो चलिए देखते हैं। मैंने हाफ़ लीटर फुल टोन्ड मिल्क ली हूँ, यानी बफेलो मिल्क। ये 2 टेबल स्पून मैंने कस्टर्ड पाउडर ली हूँ, आप कोई भी ब्रांड की ले लो। ये हाफ़ कप शुगर अपने कस्टर्ड में ऐड करने के लिए। अब हाफ़ कप मैंने यहाँ पे दूध ले लिया और ये जो पाउडर है उसकी हम एक स्लरी बना लेंगे। दूध हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। ये देखिए हमारी स्लरी है जो बन गई। अब जो हाफ़ लीटर हमारा मिल्क है वो हमने बॉईल करने के लिए रख दिया और इसमें हमारी स्लरी डाल दी और कंटिन्यूसली हमें हिलाते रहना है, वरना उसमें लम्प्स हो जाएंगे। ये देखिए उसका कलर माशाल्लाह कितना चेंज हो गया और ये अब थोड़ा थिक होने लगा है, इसलिए हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है, वरना वो नीचे लग जाएगा। हमें थोड़े सैफ़रॉन के स्ट्रैंड्स भी उसमें ऐड करने हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं ऐड करना चाहते तो नो इश्यूज़। ये मैंने हाफ़ कप शुगर ऐड कर लिया। आप जितना मीठा खाते हो उस हिसाब से ऐड कर लीजिए। कंटिन्यूसली हमें चलाना है। ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और 2-3 घंटे के लिए ठंडा होने रख देंगे। उसके बाद ये देखिए ये कितना गाढ़ा हो गया। यहाँ पे मैंने कुछ फ्रूट्स ले लिए। ये एप्पल, पोमोग्रेनेट, बनाना, पाइनएप्पल, चीकू और ग्रेप्स, और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ले लिए मैंने। अब हम सारे फ्रूट्स इसमें ऐड कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो ही आप डालिए। जो भी अवेलेबल फ्रूट्स होंगे आप उसमें डाल सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि सारे फ्रूट्स अवेलेबल हो। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे इसे। अब फिर से अगर आपको चाहिए तो इसे ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दीजिए 2 घंटे के लिए, और फिर हम इसको सर्व करेंगे। गार्निश के लिए थोड़ा सा पोमोग्रेनेट डालेंगे ऊपर से। यस, और ये हमारा कस्टर्ड रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो।